बरेली के बड़ादरी क्षेत्र में आज दूसरे दिन भी बुलडोजर कार्रवाई जारी रही। प्रशासन ने सूफी टोला स्थित गुड मैरिज हॉल के अवैध निर्माण पर बड़ी कार्रवाई की है। जांच में पता चला है कि इस मैरिज हॉल से जुड़े कुछ निर्माण आजम खान के करीबी सैफ अली खान और तौकीर के सहयोगी रशीद खान से जुड़े हैं, जो पूरी तरह से अवैध पाए गए हैं। बरेली विकास प्राधिकरण की टीम ने मौके पर पहुंचकर इस अवैध ढांचे को ध्वस्त कर दिया है। पूरे इलाके में पुलिस बल तैनात किया गया है ताकि किसी भी तरह की बाधा या तनाव ना फैले। प्रशासन का कहना है कि अवैध कब्जे और निर्माणों का अभियान आगे भी जारी रहेगा।